ये है जीटी गाड़ी का साउंड 650 सीसी। आप लोग देख सकते हैं गाड़ी बंद हो जा रही है ज़्यादा झाड़ने के बाद। आइए इसका हम लोग खोल के देखते हैं क्या दिक्कत है। पहले हम लोग खोलेंगे टाइप। खोलो तो बाबू टाइपिंग। अंदर में जाते हैं। ये रहा फ्यूल पंप सॉकेट आपका, और ये है फ्यूल पंप ब्लॉक। जैसे नॉर्मल सबका दाब पे खोलते हैं, ये रहा ओपन, और ये रहा हम लोग हेड के नट खोल रहे हैं। रुकिए रुकिए, वीडियो बनाया खोलेगा। और ये रहा कट गया। खोल रहे हैं रॉकर सड़क। कुछ इसमें अजीब दिखाई देने वाला है, जो आप लोग देख सकते हैं क्या चीज़ की आवाज़ था। सब देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा रॉकर काट दिया है पूरा तरह से। वही साइड का ठीक है। पूरी तरीके से कटा हुआ है। देख सकते हैं इस साइड कितना सुंदर है, साफ सुथरा है, लेकिन वही कट गया है इस साइड का। इस साइड का पूरा एकदम पूरी तरीके से कटा हुआ है, देखिए। और ये रहा आपका चाइनीज कनेक्टर वाला, जो कट गया है पूरा। इसी का साउंड था जो कट गया था और गाड़ी भी बंद हो रहा था। इसके बाद उस साइड वाला खुल रहा है, एलएच वाला। आइए देखते हैं उसमें क्या कटा हुआ है। खुल गया सड़क। चलिए, और ये खुल गया एलएच साइड का, दिखाइए तो। इधर का भी पूरी तरह से कट चुका है। ये देखिए, पूरा तरह से कट गया है। इसका नतीजा खोज करते हैं कि कटा हुआ है। चलिए, ये रहा GT 650 सीसी का हेड का हाल। देख लीजिए आप लोग, कुछ इसमें खोलने लायक बचा नहीं। इसमें ना कचरा साफ
थोड़ा भी नहीं हुआ है। ये रहा सर्विस का हालत, आप लोग देख सकते हैं। ये है फोटर बॉडी, पूरा मक्खन की तरह कचरा बना हुआ है, पूरा जम गया है। और ये रहा आपका टाइमिंग चैन एडजस्टर। एक टेंशन बोल्ट जो होता है, टाइमिंग चैन को टेंशन देता है, तो इसका इंजन ऑयल टेम्परेचर सेंसर भी अंदर साइड से है, छोटी बॉडी के नीचे। मशीन को पहुंच गया। ये रहा, देखा मैंने, ये रहा टाइमिंग एग्जॉस्ट, टाइमिंग चैन वाला एडजस्टर है, देख सकते हैं आप। काफी मात्रा में सर है, निकला हुआ है, इसको लूप करना है। और ये अच्छा है, एडजस्ट करने वाला है, दिखाओ साफ नहीं आ रहा है। एडजस्ट करने वाला है, माइनस फिक्स से खोल कर एडजस्ट करके टाइमिंग चैन एडजस्ट हो सकता है लूप साइड। चला उससे फाइल लगा।